All right. अच्छा, I'll share my screen. We'll start with the third question. First two questions we have done yesterday, and these two we'll do today itself. Okay. So let's start reading the question. An investor holds a portfolio of shares and European derivatives. So shares are there. Call option, number of units sold, price, strike price, term volatility, everything is given to us. You have been asked, you have been given a distribution of the possible share prices at time two in the spreadsheet. The risk-free rate of interest is 4%. So this is the, since they have mentioned risk-free rate, you can, I think, take this as delta straight away. Then we have, so calculate using the information above the price of the call option and put option. So just 2 marks because as we saw yesterday, we have the Black-Scholes calculator given to us. So we can straight away use that. I hope my screen, it's visible. Okay. So, we have been given with the share price distribution and the probability. This is the table which is given in the question paper. So what we'll do in the first part is, since they have already, the answers are already there. So what I will do instead is I will create a new sheet because this is how you will have to do it in your exam. Now, in your exam, if the sheets will be created, but in the sheet, they might put this particular copy paste, this particular thing, and they might remove the pink region or they might not have anything. Okay, so what you will do is, since this is a calculator we use, so just copy and just paste it over here. Okay. And in one case, you will be calculating call, and for another case, you will be calculating put. So I'll just copy and paste because the parameters are different, right? The strike price and all of that are different, so it cannot be calculated together. So this can be my call option. And this can be the, oh, 1 second. This can be the put option. Okay. Right. Now just feed in the values. So we have the call option. The units held are 200, but that doesn't, so what all things we need over here is the share price, which is 10 current share price, or you can link it to the cell in the data sheet, or you can just manually type. Both are fine. Strike price for call option is 15, and this is 8. Just quickly input because this just has 2 marks. Term is 2 years for both, so maturity will be 2 for both. Risk-free is 4%. Now we'll assume that this is delta. Since they have not given continuously compounded or anything, they've just written risk-free rate. So you can just take it as delta, and volatility is 15%. So we'll just quickly write 15% as the volatility. Once you write, you get all the answers. Since this cannot be a zero, so what I will do is, okay, 1 sec. I think I, for the put option, I'll have to copy. Wait. I'll just copy this again because मैंने वो हटा दिया था उधर, नहीं इधर पे कर रहे थे. सो इसका ना पुट ऑप्शन का हम फॉर्मूला इधर भी कॉपी पेस्ट कर देंगे. इंक्रीज द डेसिमल्स एंड चेक, मे बी
पॉइंट्स में हो। ठीक है, सो 0.0674 एंड इसका आ रहा है 0.0624। एक बार देख लो क्विकली, प्लीज डू इट। आंसर्स को यूजुअली ग्रीन में रखते हैं। नेक्स्ट, आई होप ऑल ऑफ यू आर फॉलोइंग थ्रू। इफ यू हैव एनी डाउट जस्ट लेट मी नो इन बिटवीन। नेक्स्ट पार्ट इज कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो एट टाइम जीरो। सो दिस इज वेरी सिंपल। यू हैव द नंबर ऑफ यूनिट्स हेल्ड एंड यू हैव द करंट प्राइस। यू कैन जस्ट मल्टीप्लाई एंड गेट द आंसर। इन शीट टू दे हैव ऑलरेडी डन दिस। आई जस्ट रिमूव दिस। यूनिट्स हेल्ड आई कैन जस्ट गो एंड लिंक टू द डेटा शीट विच वी हैव। दिस इज द यूनिट्स हेल्ड। सो जस्ट ड्रैग डाउन। ओ ठीक है, इट वॉज कॉल्स एंड पुट्स। ठीक है, करंट प्राइस इज गिवन टू अस। इसका 10 दिया हुआ है एंड इसका करंट प्राइस इन्होंने कहां से लिया है? दिस इज, आई डोंट नो व्हाई ये कहां से लिया है, जो भी। तो हम यहाँ पे करंट प्राइस लिंक करेंगे टू द कैलकुलेशंस। ये हमारी कॉल ऑप्शन का हो गया एंड दिस इज द पुट ऑप्शन। ठीक है, सो यू कैन टेक अ सम प्रोडक्ट और यू कैन जस्ट मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई एंड ऐड। दैट ऑल्सो वी कैन डू, और वी कैन जस्ट स्ट्रेट अवे टेक अ सम प्रोडक्ट। देख लो, दिस इज द आंसर। दिस इज द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो एट टाइम जीरो। इफ यू ऑल आर गेटिंग द आंसर, जस्ट गिव मी योर थम्स अप क्विकली। जस्ट गिव मी अ थम्स अप इफ यू आर गेटिंग द आंसर। नेक्स्ट पार्ट, So I'm getting the value of put option as 3.91. I'm just using their calculator. नो, देन देर इज अ मिस्टेक विच यू हैव डन। जस्ट प्लीज चेक द फॉर्मूला वंस। लेट मी डिलीट दिस। जस्ट प्लीज चेक द फॉर्मूला वंस। यू माइट हैव कॉपी पेस्टेड द कॉल ऑप्शन फॉर्मूला ओवर देयर। सो दैट्स व्हाई व्हाट आई डिड वाज आई जस्ट टुक दिस दिस पार्ट, कॉपी पेस्टेड इट ओवर हियर। आई डिड इट ट्वाइस। यहाँ पे तो मैंने एक पुट का इधर हटाया एंड कॉल का इधर हटाया। प्लीज कीप योर सेल्स ऑन म्यूट। ओके, नेक्स्ट पार्ट। कैलकुलेट फॉर ईच पॉसिबल शेयर प्राइस प्रोवाइडेड द वैल्यू ऑफ द इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो एट टाइम टू। सो फॉर ईच ऑफ द शेयर प्राइस वील हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो एट टाइम टू, विच इज द मेच्योरिटी ऑफ बोथ द कॉल एंड द पुट ऑप्शन। राइट, सो वॉट वील डू इज दे हैव ऑलरेडी क्रिएटेड दिस फॉर अस। आई जस्ट क्विकली रिमूव द पिंक पोर्शन। यूजली वॉट यू विल सी इन सी एम टू इज दैट इवन इफ दे डोंट हैव दीज हेडिंग्स, दे यूजली हैव अ पिंक रीजन एंड दे एक्सपेक्ट कि आपको पिंक या येलो वॉट एवर उस रीजन में आप आंसर करो। ठीक है, सो दीज आर द डिफरेंट शेयर प्राइसेज दैट वी हैव। इट्स गिवन टू अस। आई टेक द प्रोबेबिलिटी फ्रॉम द डेटा शीट। ओके, सो आई हैव टेकन द प्रोबेबिलिटी। वैल्यू ऑफ द शेयर इज वेरी इजी। पहले तो कितना होल्डिंग है दैट वी कैन क्विकली टेक। सो इट वॉज रीनेम्ड एज शेयर। इट वॉज रीनेम्ड एज शेयर। दिस इज कॉल्स एंड दिस इज पुट्स। ठीक है,
So I have taken the holding. Now at time two, how to calculate for the value of shares? You just multiply the number of shares, make it absolute with the probability, with the share price. Okay, that's the value of the shares at time two. Very easy. What will be the value of the call option? What is the payoff of the call option? ST minus K, maximum of XT minus K comma 0, and then that is for the one call option. You multiply it with 200 to get the total value of the call option. So maximum of ST minus K. So for the K, I can select this calls ka strike price comma 0, and you multiply it with the number of call option, and you make it absolute. Take a very simple, and you just drag. That's how you calculate the value of the call. Value of the put is again maximum K minus S. Take a So I think again they have renamed it as strike put minus S comma 0 into the number of, make sure you make it absolute. Okay, please check. So obviously if my strike price is what, 15 and 8, so for call option after 15 it will be executed. After 15, it's executed, and for put option until I think 8, 8 है ना, जो भी उसका वो है, 8 है, so till 7.5 it's executed. So the value of the portfolio is nothing but the addition of all of these. So sum of this, you get the value of the portfolio at all the times. All right, quickly complete this. See, sums which are easy, you cannot spend a lot of time over there. Normal value of shares, how did we calculate it? Number of shares into share price at time two, Value of shares, yeah. right? यही ना, यस मैम. ठीक है. आई होप यू ऑल आर फॉलोइंग थ्रू. नॉट वेरी डिफिकल्ट. अप्रैल 2019 पेपर वॉज वेरी इजी. अभी बीच के टर्म्स में CM2 इन 2021 पेपर्स आर वेरी डिफिकल्ट. सो व्हेन वी विल सॉल्व 2021 पेपर्स ना, इसीलिए मैंने जानबूझ के इजी पेपर से स्टार्ट करा है ताकि आपको एक फ्लो मेंटेन करे. अगर मैं स्ट्रेट अवे डिफिकल्ट से स्टार्ट करती तो इट वुड हैव बिकम वेरी डिफिकल्ट फॉर यू. सो या डन. नेक्स्ट करें, थम्स अप दे दो क्विकली. इफ यू अनिमेश, आई होप यू आर गेटिंग द आंसर नाउ. Yes. Okay. Next we have the investor needs at least 15,000 to repay the loan at time two. Calculate the probability that the investor is able to repay the loan. Now, they have done it over here. मैं यहाँ पे कर लेती हूँ. I'll just calculate the probability. So, how do we calculate the probability? We just need to check that at time two, कितने out of all these options, how many times the value of the portfolio is greater than equal to 15,000, and uska we'll, for example, from here we can see the value of the portfolio is 15,000 or greater than that. Below this, it's below 15,000. So you will just add all the probabilities, these probabilities, and you get the answer. So for this, we can quickly use a sum if function, very easy. So what we can do is sum if, and the range, sum range, criteria range needs to be, this entire criteria should be greater than equal to,
I think they have mentioned the loan greater than equal to, they have mentioned the loan amount over here. जब भी दे गिव यू द लोन अमाउंट ना एनी इनपुट मेक श्योर यू लिंक द सेल्स रादर देन टाइपिंग 15,000 मेक श्योर यू लिंक इट इट्स अ गुड प्रैक्टिस एंड शीट थ्री एंड यू जस्ट एड द प्रोबेबिलिटीज ठीक है सो जस्ट एड द प्रोबेबिलिटीज क्लोज द ब्रैकेट सो दिस इज द आंसर यू कैन आइदर कीप इट इन दिस वे और यू कैन जस्ट कीप इट इन परसेंटेज Right. So I've used sum if for these values criteria should be greater than equal to 15,000 and we'll sum the probabilities. Okay. Next question. Calculate the expected shortfall relative to the loan repayment. So, relative to the loan, this is the probability. I'm doing it in this sheet only, obviously, in exam, since they have already, put the answer. So, I'm not moving to those sheets. Okay. So, how to calculate expected shortfall? It's basically, how much gap you have between the loan amount that you need and the actual value of the portfolio. So what we can do is we can create a new column over here. What is expected shortfall? Loan amount minus the actual value of the portfolio into the probability. And uska, when you are doing into the probability and adding all the values, that's basically your एक्सपेक्टेड और द एवरेज ठीक है तो शॉर्टफॉल क्या हो गया लोन माइनस द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो इट कैन नॉट गो नेगेटिव सो मेक श्योर यू कीप दैट इन माइंड एंड इन टू द प्रोबेबिलिटी यू गेट द एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल सो वी कैन फर्स्ट हैव अ शॉर्टफॉल यहाँ पे एंड दैट इज द लोन अमाउंट माइ सॉरी दिस इज द लोन लोन अमाउंट माइनस द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो एंड यू ड्रैग बट नीचे जाके ना ये नेगेटिव हो जाएगा सो आई कैन यूज अ इफ मैक्सिमम फंक्शन मैक्स ऑफ दिस एंटायर थिंग कॉमा जीरो ठीक है तो नाउ व्हेन यू ड्रैग ये जीरो आ गया इधर ठीक है एंड नाउ फॉर द एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल I'll take the sum product of this and the probabilities. बस हो गया एक्सपेक्टेशन होता क्या यू मल्टीप्लाई इट विद द प्रोबेबिलिटीज एंड यू गेट द एक्सपेक्टेड वैल्यू राइट सो दिस इज द आंसर यू मे इंक्रीज इट टू टू डेसिमल्स इफ यू वॉन्ट एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल दीज आर वेरी इजी पार्ट सो वी नीड टू बी वेरी क्विक ठीक है ना नेक्स्ट करें डन नेक्स्ट पार्ट सो नेक्स्ट पार्ट इज सेइंग द इन्वेस्टर विशेस टू मैक्सिमाइज द प्रोबेबिलिटी ऑफ बीइंग एबल टू रीपे द लोन द शी विशेस टू रिटेन द सेम होल्डिंग इन द शेयर्स सो होल्डिंग इन द शेयर्स विल रिमेन द सेम दैट इज 1,000 एंड इज देयरफॉर कंसिडरिंग चेंजिंग ओनली हर होल्डिंग ऑफ ऑप्शंस व्हिच इज कॉल एंड Put. Short selling is allowed, so they can also have a negative value of call and put option at the start. Derive a portfolio that will maximize the probability that the investor
can repay the loan at time 2. So I need to maximize the probability, which is this, that the ability to repay the loan is maximized. And at the same time, we need to keep in mind that the number of shares will be same. So the two things we can change is call and put. And one more thing which is given is if you go in the data sheet, this is the value. I don't know why, but उन्होंने ये value निकाला कहाँ से, मुझे ये जानना है. चलो कोई नहीं. So maybe this is the value of the portfolio at the start. अभी current value that we have of our portfolio is this. So basically now you have a limited. अब इसको हम लोग कैसे करेंगे? We'll have to do first of all trial error method ही करना पड़ेगा. There is no other way we can solve this question. So इसमें क्या करेंगे? Obviously we'll create a new sheet. इसमें ना the 1000 shares remains same. This is not changing. Call and put change होगा. Short selling allowed है, so we can make it negative. तो क्या-क्या चीज़ ध्यान रखना है? We have to maximize this probability, which is 19 point whatever. And at the same time, you need to keep in mind that your value of the portfolio remains this. It cannot go above this because आपके पास additional funds कहीं से नहीं आ रहे. They have not said कि आपको कहीं additional funds मिल रहे. So this we need to keep in mind कि आपका value of the portfolio not changes. तो how do we calculate the value? This you multiply with the value of the share at time zero, which is this current price, plus this into call का जो भी हमने price निकाला था, plus this multiplied by the value of the put option. ठीक है, तो ये हमारा current value आ रहा है of the portfolio. This is the value of portfolio. Now this value of portfolio cannot change. As in, अगर हम इसको अभी current ये हमारा value of portfolio है. This value should not exceed. इसे कम जा सकता है, but इसे ऊपर नहीं जा सकता. ध्यान से सुनना. अब हमें change करना है ये दोनों ताकि हमारा probability maximize हो. So यहाँ पे आपको hit and trial करना पड़ेगा. If you sit and use goal seek, तो आप कैसे करोगे goal seek? One way to do it, आप इसको maximize, आप इसको कैसे maximize? आप इसको 100% नहीं कर सकते हो. So maybe you will put in a number like 21%, 25% by changing call or put. But उससे क्या होगा ना? उससे आपका value of portfolio will also change. So आपको hit and trial method करना होगा, जैसे कल हम लोग discuss कर रहे थे कि in some cases we have to do trial error method, and हमें ये दोनों को change करना पड़ेगा. ठीक है, सो लेट मी डू वन थिंग. फर्स्ट लेट मी चेंज द वैल्यू ऑफ द कॉल ऑप्शन एंड इंक्रीज इट. फॉर एग्जांपल, अगर हम इसको 500 करें, सो ऑब्वियसली हमारा वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो इंक्रीज होगा. तो हमें आइडियली क्या करना चाहिए? हम अगर वी हैव गिवन अमाउंट ऑफ फंड्स एंड शॉर्ट सेलिंग इज अलाउड, तो अगर हम कॉल को इंक्रीज करेंगे तो पुट हमें डिक्रीज करना है, एंड इट कैन ऑल्सो गो नेगेटिव, कीपिंग इन माइंड कि आपका प्रोबेबिलिटी इज इंक्रीजिंग. ठीक है, ऑफ the ability to repay the loan. तो इस 500 को I let's make it 700. Probability में there is no change. आप लोग देखो probability में कोई ज़्यादा change आ नहीं रहा है, क्योंकि आपके जो call options हैं वो execute यहाँ से होना start हो रहे हैं. तो ध्यान से समझना, when you call option का meaning क्या है? Call option का इधर पे meaning है कि the right to buy the share when it exceeds 15. So जब आपका already share price high है, this is the share price, ठीक है? Shares are not changing. जब already आपका share price high है, तो उस point पे हमें क्या करना चाहिए? तो उस point पे अगर आपका ये जो है negative जाए, तो कोई issue नहीं है. But when your share price is low,
तब आपका कॉल ऑप्शन एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है, खाली पुट ऑप्शन एग्जीक्यूट हो रहा है. तो आपका पुट ऑप्शन का वर्थ बढ़ना चाहिए, तब जाके, क्योंकि वैल्यू ऑफ शेयर्स कम है तो आपका ये जो वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो है वो इंक्रीज होगा. ठीक है, थोड़ा लॉजिक लगाना है कि अगर आप इसको पॉजिटिव लेके जाओगे तो इसको आपको नेगेटिव लेके जाना ही पड़ेगा. आई हैव टू मेक इट मे बी समथिंग लाइक दिस सो दैट माई वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो रिमेन्स विद इन द लिमिट. इसको और कम करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो शुड रिमेन इन द लिमिट, विच इज यहाँ पे मैं लिख देती हूँ 7.6 था, दिस शुड बी द लिमिट. तो आइडियली हमें क्या करना चाहिए, कॉल ऑप्शन को हमें शॉर्ट सेल करना चाहिए. क्यों शॉर्ट सेल? क्योंकि यहाँ अगर आप शॉर्ट सेल करते हो कॉल ऑप्शंस को तो 15 के ऊपर आपका पे ऑफ नेगेटिव चला जाएगा, 15 के नीचे देर इज नो पे ऑफ. तो अगर वो नेगेटिव जा रहा है इट इज फाइन, बिकॉज आपका वैल्यू ऑफ द शेयर्स इज ऑलरेडी वेरी हाई, सो यू कैन कंपेंसेट एंड अचीव 15,000. बट वैल्यू ऑफ द पुट ऑप्शन आपको एटलीस्ट अच्छा खासा चाहिए व्हेन द शेयर प्राइस इज लो. सो इससे हमें एक चीज तो समझ आ गया, दिस वॉज आई थिंक 1,000 1,000 एंड दिस वॉज 200. ठीक है ना, तो अब हमें क्या करना है, इसको हम नेगेटिव ले जाएंगे. सो लेट मी मेक इट -500 एंड आई कैन इंक्रीज इट टू 1,500. थोड़ा ट्रायल एरर करना है, वी स्टिल हैव अ लॉट ऑफ अमाउंट लेफ्ट इन द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो, तो हम और इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं. हमारा प्रोबेबिलिटी देखो अभी भी उतना चेंज नहीं हो रहा है. ठीक है, इट्स सिमिलर जो हमने पहले निकाला था. सो मे बी एंड वी स्टिल हैव द स्कोप वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो. सो इसको हम और नीचे ले जाते हैं, मे बी -700 ले जाओ, इसको 1,800 ले जाओ. सो स्टिल वी हैव अ स्कोप, वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो शुड बी इक्वल टू दिस, नॉट मोर देन दिस. एंड कम क्यों रखेंगे, वी श्योरली अभी भी हमारा ज्यादा चेंज नहीं है इन द पोर्टफोलियो वैल्यू, बिकॉज इफ यू सी आपका ये नेगेटिव चला गया, बट बहुत ज्यादा नेगेटिव नहीं गया अभी भी. यू हैव यू आर स्टिल एबल टू मीट, देर इज नो शॉर्टफॉल ओवर हियर, बट स्टिल वी आर गेटिंग सम शॉर्टफॉल यहाँ पे. सो ये शॉर्टफॉल हमें कम करना है और सो इसको हम और -800 कर देंगे. सो दिस इज हाउ यू विल हैव टू जस्ट यू नो सॉल्व इट. देखो हमारा एक बार में प्रोबेबिलिटी हैज गॉन रियली अप 20.25%. सो अब क्या हो रहा है, अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे -400 यू आर गेटिंग माइनस पे ऑफ, बट एट द सेम टाइम देर इज नो शॉर्टफॉल ओवर हियर. वाई? बिकॉज द वैल्यू ऑफ द शेयर इज वेरी हाई, तो वो कंपेंसेट हो जा रहा है. ठीक है, सिमिलरली यहाँ पे अब हमारा शॉर्टफॉल डिक्रीज हो गया एक्चुअल में, बिकॉज द वैल्यू ऑफ पुट हैज गॉन रियली अप एंड इट्स एबल टू कॉम्पेंसेट द लो शेयर प्राइस. नाउ सिमिलरली इफ आई कैन जस्ट मेक इट -1,000, तो स्टिल हमारे पास और स्कोप है. जितना आप कॉल्स बेचोगे उतना आपके पास, क्योंकि बेचोगे तो पैसा मिलेगा, और पैसा अगर मिलेगा तो उतना आपके पास स्कोप है कि आप उतना ज्यादा पुट खरीद पाओगे, और जितना ज्यादा पुट खरीद पाओगे आपका शॉर्टफॉल यहाँ से उतना कम होते जाएगा. राइट, सो इफ आई गो डाउन यहाँ पे देखो अभी सारा 15,000 आ गया. ग्रेट, अब इससे ज्यादा हम नेगेटिव नहीं जाएंगे. -1,000 से ज्यादा नेगेटिव जाने से क्या होगा कि यहाँ पे अब हमारा शॉर्टफॉल आना स्टार्ट हो जाएगा. ठीक है, अब हमारा यहाँ पे शॉर्टफॉल आना स्टार्ट हो जाएगा, बट वी स्टिल हैव सम स्कोप इन आर वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो, सो वी कैन स्टिल इंक्रीज दिस. सो 2,100 करो, वी स्टिल हैव सम स्कोप. 2,200 करो, वी स्टिल हैव सम स्कोप. 2,250, वी स्टिल हैव सम स्कोप. सो 2,260, स्टिल हैव सम स्कोप. 2,270, 2,290. अब देखो ये कितना आ रहा है, एक बार डेसिमल्स देख लो. सही है, अब इसके ऊपर हम नहीं जा सकते, बिकॉज क्या हो जाएगा फिर, हमारा वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो विल एक्सीड दिस. एंड -1,000 से नीचे जा सकते हैं, बट नीचे जाते यहाँ पे आपका शॉर्टफॉल आना स्टार्ट हो जाएगा 15,000, क्योंकि ऑल ऑफ दीज आर नाउ 15,000. अंडरस्टैंडिंग कैसे ट्रायल एरर मेथड करते हैं, आपको समझना है कि किसको शॉर्ट सेलिंग अलाउड है तो किसको बेचें. कॉल को बेचो, क्योंकि 15,000 के 15 के ऊपर शेयर प्राइस जाने से वैल्यू ऑफ द शेयर्स विल इंक्रीज, विच कैन कॉम्पेंसेट द नेगेटिव पे ऑफ यूर गेटिंग फ्रॉम द कॉल ऑप्शन. बट जब आपका शेयर प्राइस बहुत लो है तो आपको वैल्यू ऑफ पुट ज्यादा चाहिए ताकि शॉर्टफॉल नहीं आए. एंड दिस प्रोबेबिलिटी हैज नाउ इंक्रीज टू 20.31%. डिड यू ऑल गेट हाउ टू डू दिस काइंड ऑफ सम? जस्ट गिव मी अ थम्स अप, बिकॉज दो तीन बार आपको ट्रायल एरर अगर आप सीख जाओगे ना, देन यू कैन इजिली जस्ट यू नो यू नीड टू अंडरस्टैंड द फ्लो. दे हैव मेंशन सम कीवर्ड्स,
होल्डिंग्स ऑफ शेयर्स शुड रिमेन द सेम, शॉर्ट सेलिंग इज अलाउड. तो इसमें जो हिडन चीज था वो हिडन चीज ये था, वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो शुड नॉट चेंज. अगर अब हम लोग रैंडमली इसको चेंज करते तो हम लोग क्या अटेन करने का कोशिश करते, वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो हम लोग बहुत आगे ले जाते, विच इज नॉट पॉसिबल. हाउ कैन यू हैव अ मतलब आपके पास तो पैसा लिमिटेड है ना, आप इससे ज्यादा नहीं इन्वेस्ट कर सकते. गॉट इट? नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट पार्ट. द इन्वेस्टर इज नाउ कंसिडरिंग चेंजिंग हर होल्डिंग इन शेयर्स एज वेल एज इन ऑर्डर टू मैक्सिमाइज द प्रोबेबिलिटी दैट शी विल बी एबल टू. सो नाउ अब वो कंसिडर करिए कि अपना शेयर्स का होल्डिंग भी वो चेंज करने के लिए रेडी है, ठीक है, एंड मैक्सिमाइज द प्रोबेबिलिटी ऑफ अबिलिटी टू रीपे द लोन. यूजिंग ओनली दीज थ्री एसेट्स दैट वी हैव, सजेस्ट हाउ द इन्वेस्टर कुड मैक्सिमाइज द चांसेस ऑफ बीइंग एबल टू रीपे द लोन. डिस्कस द रिस्क्स इन्वॉल्व. नॉट टेल मी, अगर आप इसके जगह पे होते, अगेन एकदम सेम लॉजिक यूज करना है. आई विल मेक अ कॉपी ऑफ द शीट ऑल टीएम. दिस इज शीट थ्री, राइट? सो आई विल जस्ट मूव इट यहाँ पे. अब मुझे क्या करना है, अब मुझे वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो सेम रखना है, बट आई कैन चेंज ऑल. सो आप किसी को जीरो भी ले सकते हो, आप कितना भी नेगेटिव जा सकते हो, आप कितना भी पॉजिटिव जा सकते हो. सो टेल मी कि आप लोग क्या करते इस केस में, मतलब आप लोग, इफ आई वुड हैव बीन देयर आई वुड हैव इंक्रीज माय शेयर्स अलॉट. क्यों? क्योंकि शेयर प्राइस जब आगे जा रहे, देखो यहाँ पे तो यहाँ आपको काफी अच्छा खासा पैसा मिल सकता है, और यहाँ अगर आपको अच्छा खासा पैसा मिल रहा है तो आपका ये जो वैल्यू ऑफ द कॉल है आप इसको भी बहुत नेगेटिव लेके जा सकते हो, तो शॉर्टफॉल आपका इतना आएगा ही नहीं इधर, इनफैक्ट आएगा ही नहीं, ठीक है ना. सो दिस इज वन थिंग. एंड अगर मुझे डिक्रीज करना है तो मैं पुट डिक्रीज करूंगी ना, क्योंकि पुट से तो मुझे इतना फायदा नहीं मिल रहा, क्योंकि जब शेयर प्राइस लो है तब मुझे पुट का फायदा मिल रहा है, बट इफ आई इंक्रीज द नंबर ऑफ शेयर्स तो पुट का मुझे फायदा वो कॉम्पेंसेट हो जाएगा उधर, ठीक है. सो लेट मी डू दैट, लेट मी इंक्रीज द वैल्यू ऑफ द शेयर्स. नॉट दिस पर्टिकुलर पार्ट कैन हैव एनी आंसर, ठीक है. आपको जो भी वैलिड लगे, जैसे भी, इसका कोई एक स्पेसिफिक आंसर नहीं है, इसका मल्टीपल आंसर पॉसिबल है, ठीक है. सो जस्ट ट्राई टू डू इट, आई विल जस्ट कम इन अ सेकंड. ओके, सो इसको अगर मैंने 2000 करा, ऑब्वियसली वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो बहुत ज्यादा हो गया. इसको डिक्रीज कर देते हैं 1000, अभी भी बहुत ज्यादा है, टू मच. सो आई थिंक हमें कॉल्स को और नेगेटिव लेके जाना होगा, सो मे बी कितना था पहले, 2000 शेयर्स लेने का मतलब है 20,000 तो आप पैसे इन्वेस्ट कर दे रहे हो, क्योंकि करंट शेयर प्राइस इज 10, सो 2000 इंटू 10 तो आपका ऐसे ही आ गया, बट आपका प्रोबेबिलिटी देख रहे हो कितना शूट अप हो गया है. क्योंकि क्यों शूट अप हो रहा है, बिकॉज आप जब इतना ज्यादा अच्छा खासा अमाउंट ऑफ शेयर्स इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपका यहाँ पे तो शॉर्टफॉल चलो है ही नहीं, बट ये और डिक्रीज हो गया. देखो ना, यहीं से आपका शॉर्टफॉल, व्हेन द शेयर प्राइस इज 7.5 तब से आपका शॉर्टफॉल बंद हो गया. अर्लियर आफ्टर 15 और समथिंग शॉर्टफॉल नहीं था, बट अभी यहीं से शॉर्टफॉल आना बंद हो गया. आई कैन मे बी गो मोर नेगेटिव इन माई कॉल, और नेगेटिव आई थिंक बहुत ज्यादा नेगेटिव जाना होगा, क्योंकि 20,000 है ना, सो 20,000 अभी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है आपका, एंड आपका कॉल का प्राइस इज हाउ मच, दिस मच. सो इफ यू जस्ट मल्टीप्लाई दिस नंबर, और इफ यू जस्ट टेक 20,000 आपने इनिशियली इन्वेस्ट किया, इफ यू आर टेकिंग 2,000 शेयर्स, सो एक बार ना मैं एक काम करती हूँ, ये जो मैं वैल्यू ऑफ 0. इसको मैं यहाँ ले लेती हूँ इधर, ताकि इट्स इजी फॉर मी टू कैलकुलेट.
सो बेसिकली ये हमने ले लिया वैल्यू ऑफ द कॉल. पुट को मैं अभी के लिए जीरो कंसिडर कर रही हूँ क्योंकि एनी आंसर इज पॉसिबल. ठीक है, क्योंकि पुट एनी वेज उतना मेरे को हेल्प नहीं कर रहा था. सो 20,000 एंड इन्वेस्टेड इफ आई बाई 2,000 शेयर डिवाइडेड बाई, अगर मैं दिस करूँ तो इससे मेरा नंबर ऑफ देखो कितना आ रहा है. कॉल ऑप्शन दैट आई कैन गो नेगेटिव इज 296,943. तब जाके मेरा वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो जीरो हो गया. अब तो अब ये जीरो हो गया. अब हम शेयर्स और खरीद, बेसिकली व्हाट आई डिड इज 20,000 मैंने इन्वेस्ट किया, तो 20,000 मुझे मिल गया बाय सेलिंग दीज मैनी 2 लाख कॉल्स. सो व्हेन आई सेल 2 लाख कॉल आई एम गेटिंग प्राइस ऑफ दिस. तो मेरा वो मैंने निगेट किया है. आई कैन इंक्रीज दिस फर्दर. नाउ इट्स 20,000 अगेन. सो अगेन आई कैन गो मोर नेगेटिव. तो आप यू नो यू कैन जस्ट डू हिट एंड ट्रायल. जस्ट मेक श्योर वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो इज विद इन द लिमिट्स एंड योर एबिलिटी टू रीपे द लोन इज गोइंग अप अगेन एंड अगेन. अब तो नीचे शॉर्टफॉल है ही नहीं, कहीं दिख ही नहीं रहा मुझे शॉर्टफॉल. देखो इनफैक्ट इतना ह्यूज आपका ये आ रहा है. अच्छा ये नेगेटिव चला गया ना. बट यहाँ पे द प्रोबेबिलिटीज आर मैक्सिमम कब, दीज आर द प्रोबेबिलिटीज जो मैक्सिमम है ऑफ द शेयर प्राइस रिमेनिंग अराउंड 10. शेयर प्राइस यू आर स्टार्टिंग एट 10, तो आफ्टर 2 इयर्स द प्रोबेबिलिटी ऑफ द शेयर्स टू रिमेन एट 10 विल बी ऑब्वियसली हाई. सो दीज प्रोबेबिलिटीज आर हाई एंड यहाँ पे मेरा शॉर्टफॉल अभी मैंने जीरो कर दिया. कैसे, बाय इंक्रीजिंग द नंबर ऑफ शेयर्स. सो और ज्यादा करेंगे लाइक वी कैन गो मोर नेगेटिव. तो अभी ये कम हो गया और आई कैन जस्ट मेक इट मोर. तो इसको ना हिट एंड ट्रायल करना है. देर इज नो स्पेसिफिक आंसर टू दिस क्वेश्चन. आप कोई भी आंसर लिख सकते हो एंड यू विल गेट द मार्क्स. ठीक है, और नेगेटिव जाना होगा. ठीक है, दैट्स हाउ यू जस्ट नीड टू सॉल्व इट. ऑल राइट, -5,95. मे बी उतना नेगेटिव का जरूरत नहीं. सो जस्ट ट्राई टू यू नो सॉल्व इट सो दैट समवेयर अराउंड दिस यू गेट द आंसर. सो शॉर्टफॉल इंक्रीज हो रहा है काफी ज्यादा, बट प्रोबेबिलिटी ऑफ अबिलिटी टू रीपे द लोन इज ऑल्सो गोइंग अप. नाउ इसका आपका ज्यादा से ज्यादा 2 मार्क्स है या 1 मार्क है. पूरा बाकी जो आपका पार्ट है ना, दिस इज ऑल्सो नॉट रिक्वायर्ड. मेन पार्ट इज दिस, डिस्कस द रिस्क एंड सजेस्ट हाउ. सो इधर आपको दे हैव नॉट आस्क्ड यू टू डू द कैलकुलेशंस. यहाँ पे था डिराइव अ पोर्टफोलियो. सो यहाँ पे यू नीड टू प्रोवाइड अ प्रॉपर आंसर. बट इस पार्ट में प्रॉपर आंसर देने का कोई जरूरत नहीं था. या फिर एक डेरिवेशन, मतलब ये जो मैंने पूरा वर्किंग दिखाया दिस इज जस्ट टू शो यू ऑल कि हम लोग कैसे अचीव कर सकते हैं. बट दिस वॉजेंट रिक्वायर्ड. दे वॉन्ट अ सजेशन कि हम कैसे अचीव करेंगे एंड वॉट आर द रिस्क ऑफ दैट. सो वॉट वी कैन से यहाँ पे, वॉट इज द आंसर वी कैन राइट 6 मार्क्स के लिए, दैट पुट ऑप्शन जो है वो जब शेयर प्राइस बहुत लो है देन इट गेट्स एग्जीक्यूटेड. सो वी डोंट नीडेड इन द पोर्टफोलियो बिकॉज एनी वेज वेन द शेयर प्राइस इज वेरी लो वी एक्सपेक्ट कि कुछ तो शॉर्टफॉल जाएगा ही जाएगा. आप कितना भी शेयर प्राइस बढ़ा दोगे आपका शॉर्टफॉल रहेगा एंड उसकी वजह से क्या होगा, पुट ऑप्शन की वजह से आपको एक अमाउंट पे करना होगा. तो क्या फायदा टू कीप द पुट ऑप्शन इन आर शेयर्स, राइट. नाउ इन ऑर्डर टू अचीव द हाई वैल्यू हमें फोकस करना है ऑन द सेंट्रल रीजन. बिकॉज इफ द शेयर प्राइस अभी आज 100 रुपीज है, आफ्टर 2 इयर्स व्हाट डू यू एक्सपेक्ट, कि बहुत ज्यादा तो नहीं बढ़ेगा ना. आपको प्लस माइनस 20% का रिटर्न, ज्यादा 20% इज ऑल्सो वेरी हाई, प्लस माइनस 15% का रिटर्न मिल सकता है ओवर अ 2 ईयर पीरियड. तो समवेयर अराउंड यहाँ रहेगा इस रीजन में. एंड इस रीजन में मतलब मैंने किया है माइन आई हैव टेकन 4.5 से 15 तक का. एंड इफ यू जस्ट एड द प्रोबेबिलिटीज इट्स अराउंड इफ यू कैन सी 83%. सो मिडिल रीजन में शेयर प्राइस का प्रोबेबिलिटी रहने का इज 83%, विच इज वेरी हाई.
So ideally, what do we want in order to maximize the probability of ability to repay the loan of 15,000 is that we need to keep यहाँ पे there should not be any kind of shortfall. इसके ऊपर shortfall हो सकता है because anyways the probability of having a very high share price is very low, 15%, and very low share price is also very low, which is 0.7%. सो अराउंड 16% इज द प्रोबेबिलिटी कि आपका शेयर प्राइस एक्सट्रीम्स में जाए. तो हमें रहना मिडल रीजन में. दिस इज वॉट यू विल से. देन हाउ कैन वी रिमेन इन द मिडल रीजन इज बाय बाइंग मोर नंबर ऑफ शेयर्स सो दैट शेयर प्राइस इन टू द नंबर ऑफ शेयर्स यू गेट अ हाई वैल्यू. एंड टू फंड दैट यू नीड टू सेल कॉल और पुट. सो आइदर यू कैन सेल अ लॉट ऑफ पुट ऑप्शंस और यू कैन सेल अ लॉट ऑफ कॉल ऑप्शंस. तो ये आपका पूरा सजेशन हो गया. नाउ व्हाई देर इज अ रिस्क. देर इज अ रिस्क बिकॉज आप इतना शॉर्ट सेलिंग अगर करोगे एंड फॉर एग्जाम्पल अगर आपका शेयर प्राइस बहुत हाई चला जाता है या बहुत लो चला जाता है, यू विल फेस अ ड्रास्टिक लॉस बिकॉज एज यू कैन सी द वैल्यू ऑफ द पोर्टफोलियो इज गोइंग ड्रास्टिकली नेगेटिव. एंड यहाँ पे इट्स नॉट वेरी नेगेटिव बिकॉज हमने कॉल में शॉर्ट किया है. अगर हम पुट में शॉर्ट करते तो यहाँ पे ड्रास्टिकली नेगेटिव आता एंड यहाँ पे उतना नेगेटिव नहीं आता. एनी विच वे बोथ द वेज यू कैन डू. यू कैन कीप द नंबर ऑफ शेयर्स, गो ड्रास्टिकली नेगेटिव इन कॉल और ड्रास्टिकली नेगेटिव इन शॉर्ट. बट हमें मैक्सिमाइज अगर प्रोबेबिलिटी को करना है नॉट कीपिंग इन माइंड द एक्सपेक्टेड शॉर्टफॉल इन एनीथिंग, वी शुड ट्राई टू एनहांस द पोर्टफोलियो इन दिस रीजन. एंड दैट कैन ओनली हैपन इफ यू increase your number of shares because call and put option से any which way यहाँ पे आपको ज्यादा pay off नहीं मिलने वाले because the strike price is 15 and 8 which is close to the current share price. Got it? So कितना volatility the risk return preferences volatility that the investor is willing to take उसके हिसाब से यहाँ पे हमें डील करना होगा. सो यू नीड टू एक्सप्लेन द पार्ट, यू डोंट हैव टू गिव द आंसर. गॉट इट? यस, गिव मी अ थम्स अप. यू ऑल कैन रीड द आंसर्स एट योर पेस, इट्स देयर इन द सॉल्यूशन एज वेल. आप लोग रीड करोगे एक बार और तो उसको आपको और क्लैरिटी आ जाएगा. ठीक है, नेक्स्ट पार्ट कर लेते हैं क्विकली. ऑलरेडी इट्स 9:50 बट ठीक है, चलो हो जाएगा. इट्स 25 मार्क्स है, क्विकली कर लेंगे. An individual joins a pension scheme at age 50 exact and intends to retire at the age of 60 exact. 10 years में रिटायर करेगा. He will pay 5,000 into the scheme annually at the start of the year. Contributions will be invested in an asset with annual returns which follow a log normal. So annual returns follow log normal and 5,000 is invested annually at the start. You have been provided with 5 simulations. So I'll just open the spreadsheet. सो ये हमें सिमुलेशन दिए हुए. देर आर 5 सिमुलेशन फॉर 10 ईयर्स फॉर ऑल द एसेट रिटर्न. ईच सिमुलेशन इज इक्वली लाइकली. कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ द फंड एट एज 60. सो एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ द फंड एट एज 60 कैसे होगा? फॉर ईच सिमुलेशन आपको वैल्यू ऑफ द फंड निकालना है. सो Sheet 1 में they have done this. I'll quickly remove ये वाला पार्ट में हटा रही हूं एंड बाकी तो they have ये पूरा हटा देते हैं. चलो ठीक है. सो एज है, टाइम पीरियड है एंड द पर्सन इज एंड दिस आर द सिमुलेशन. सो आई जस्ट टेक वन, मैं ऐड कर दूंगी ना 1+ द रिटर्न बिकॉज दिस इज आई नॉट 1+i. हमें 1+i चाहिए होता है. सो यहाँ पे हम 1+i ले लेते हैं विच आई विल बी नीडिंग फॉर द फर्दर कैलकुलेशंस. यहां तक जाएगा बिकॉज 10 इयर्स है. सो दिस इज फॉर योर 1
विच इज टाइम जीरो टू टाइम वन. टाइम एंड योर का डिफरेंट कॉन्सेप्ट होता है. टाइम का मतलब है, फॉर एग्जाम्पल टाइम जीरो मतलब टाइम जीरो एंड टाइम वन इज योर ईयर वन. सो आप ईयर वाइज भी लिख सकते हो जैसे इज कन्वीनियंट. देन एवरी स्टार्ट ऑफ द ईयर वी आर इन्वेस्टिंग 5,000. ठीक है, तो यहाँ पे आई जस्ट हैव दे मेंशन 5,000. हाँ, सो यहाँ पे आई टेक द एनुअल कॉन्ट्रीब्यूशन एंड आई ड्रैग दिस टू द राइट. सो दिस इज द टाइम जीरो पे कॉन्ट्रीब्यूशन. नाउ एवरी ईयर एक बार देख लो वॉट विल बी द वैल्यू ऑफ द फंड. दिस कॉन्ट्रीब्यूशन मल्टीप्लाइड बाय द रिटर्न, ओके, प्लस द कॉन्ट्रीब्यूशन. ठीक है, सो ये आपका सेम रहेगा फॉर ऑल. देख लो 5,000 इंटू द रिटर्न प्लस द कॉन्ट्रीब्यूशन एंड यू कैन जस्ट ड्रैग इट डाउन. सो व्हाई आर वी एडिंग द कॉन्ट्रीब्यूशन अगेन, बिकॉज इट्स ओनली वन प्लस वी हैव ऑलरेडी डन, इजंट इट? नो, कॉन्ट्रीब्यूशन इज मेड एवरी ईयर एनुअली एट द स्टार्ट ऑफ एवरी ईयर. या सो 5,000 इंटू वन प्लस द रिटर्न दैट वी आर डूइंग, सो इट्स एनीवेज. नो, ओके, सो टाइम जीरो पे आपने 5,000 डाला फंड में. All right, that is getting accumulated 1 plus i, time 1 pe wo accumulate ho gaya. Now again at time 1 pe 5,000 ka investment hai, so you'll add that 5,000 again na. 5,000 at time 0 you invested. What is the value at time 1? 1 plus i multiply kar diya, that is, this is the value of the fund. Haan. And wapas aapne time 1 pe contribution kara hai. So again a contribution. Thik hai, good. थैंक यू. ठीक है, एंड दिस इज हैपनिंग ओनली टिल टाइम 9, क्योंकि 10 कॉन्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं स्टार्टिंग फ्रॉम टाइम 0. सो टाइम 9 तक ही कॉन्ट्रीब्यूशन होगा. सो यहाँ पे टाइम 9 तक ही मैंने एड किया है. नाउ व्हेन आई ड्रैग डाउन, मतलब अभी नीचे आई नॉट ड्रैग दिस, आई टेक दिस फिगर मल्टीप्लाई इट विद स्ट्रेट अवे द रिटर्न. यहाँ पे आई एम नॉट एडिंग कॉन्ट्रीब्यूशन बिकॉज टाइम 10 पे देर इज नो कॉन्ट्रीब्यूशन बींग मेड. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ द फंड एट टाइम 10. And they have asked us to calculate the expected value of the fund. So, ये आपके value of funds हैं. तो expected value of the fund कैसे निकालेंगे? Since they have mentioned कि all the simulations have are considered equally likely, देख लो. So, you'll just take an average of this, or you can just add or divide by 5. This is the expected value of the fund. Next, the individual hopes to retire at the age 60 with a fund value of 70,000. Calculate the probability that the fund value at age 60 will exceed 70,000. So, what is the probability that the fund value will exceed 70,000? I'm doing it in this sheet only. I'm not creating another sheet. So, what? ये मैं ना हटा दे रही हूँ. मुझे I don't know what they have done over here. ठीक है, सो आई विल चेक. यहां पे हमें क्लियरली दिख रहा है कि कहीं पे 70,000 से एक्सीड हो ही नहीं रहा, तो एक्सपेक्टेड प्रोबेबिलिटी जीरो आएगा इनफैक्ट. सो आई विल चेक, आई कैन मे बी डायरेक्टली यूज द काउंट इफ फंक्शन. तो कैसे करेंगे देखो, काउंट इफ आप लोग देख लो एक बार एंड देन यू ऑल कैन डू इट एट योर ओन पेस बिकॉज वी जस्ट हैव 10-15 मिनट्स लेफ्ट फॉर द क्लास. सो काउंट इफ दिस इज द रेंज एंड द क्राइटेरिया नीड्स टू बी ग्रेटर देन और इक्वल टू, हैव दे मेंशन एनी अमाउंट? नहीं, 70,000 था ना, तो इन्होंने 50 क्यों ले रखा है. ठीक है, कुछ होगा. सो दिस इज 70,000, आगे क्वेश्चन में मे बी काम आए 70,000. सो दैट वे दे विल काउंट विच इज जीरो ऑब्वियसली, एंड काउंट इफ एंड काउंट, सिंपल काउंट कर लेंगे हम लोग नंबर ऑफ सिमुलेशन का, या फिर आप डिवाइड बाय 5 भी कर सकते थे. सो यू गेट अ जीरो. गेट अ जीरो, देख लो. ठीक है,
सो दिस यहाँ पे आप लिख दो प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्सीडिंग 70,000, राइट? वेरी सिंपल. नेक्स्ट कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी, दिस इज डन. द इन्वेस्टर डिसाइड्स टू असेस हिज लेवल ऑफ वेल्थ यूजिंग द यूटिलिटी फंक्शन. तो अब उसको लेवल ऑफ वेल्थ जानना है यूजिंग द यूटिलिटी फंक्शन. ये आपका यूटिलिटी फंक्शन है. इफ द लेवल ऑफ वेल्थ इज लेस देन 70, तो हम लोग 0.001 W करेंगे, अदरवाइज दिस. कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी एट एज 60. सो टेल मी विभा, विभा विल टेल अस कि एट एज 60 बोला है तो हम लोग कौन सा W यूज करेंगे इधर व्हेन वी कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी. यप, बोलो बोलो विभा, वर्षा, एंड कौन सा वेल्थ यूज करेंगे, W यूज करेंगे टू कैलकुलेट यूटिलिटी? नो आइडिया. So we will use all of these five simulated wealth and then multiply it. At what which we nahin, I'm asking which values should we use these values? Nahin, last wala jo aapka. Very good. This ye wale values na. Vibha, कहाँ confusion हो रहा है? ये वाले आपको 860 बोला है, तो 60 पे आपको utility निकालना है, तो आप ये वाले W की values use करोगे. Just that you can maybe put a function that if. So यहाँ पे मैं कर देती हूँ, ये मैं simulations को कॉपी पेस्ट कर देती हूँ. यहाँ पे आई कैन डू दैट इफ दिस अमाउंट इज लेस देन इक्वल टू, क्या लेस देन इक्वल टू 70,000, देन हाउ विल यू कैलकुलेट? 0.001 इनटू द वेल्थ फिगर और इट विल बी सिंपली 70. ठीक है, तो यहाँ पे सिंस ऑब्वियसली ये सारे 70,000 के नीचे हैं, तो आपको ऐसे आंसर्स मिलेंगे, 70 कहीं नहीं मिलेगा. एंड एक्सपेक्टेड यूटिलिटी कैसे निकालना है, मैं यहां निकालती हूँ. एक्सपेक्टेड यूटिलिटी विल बी अगेन एवरेज ऑफ, क्योंकि ईच सिमुलेशन इज इक्वली लाइकली, तो एक्सपेक्टेड यूटिलिटी आपका ये हो जाएगा. ठीक है, सिंपल. एट 8 7 60 इज दिस, दिस इज द आंसर. 64, ठीक है, और मे बी लेट्स इंक्रीज द डेसिमल्स, तो 63.82. नेक्स्ट, इंस्टेड ऑफ contributing 5,000 into the scheme on an annual basis, अब individual ने बोला है कि वो lumpsum pay करेगा 50,000 at age 50. To do this, he will borrow 50,000 using a loan which attracts an interest of 4%. तो अब वो बोल रहे हैं कि instead of putting 5,000 every month, I will be putting in 50,000 at the start of the year. At time zero, and then उसके बाद वो जैसे जैसे accumulate होगा वो होगा, and ये 50,000 मैंने borrow किया है कहीं से at a rate of 4%. The individual plans to make the regular payment of 5,000 annually in arrears for the next 10 years. तो अब वो 5,000 जो every year दे रहा था ना, वो as a repayment pay करेगा equal annual installment. Each installment will cover any interest accumulated to the date with the balance used to reduce the loan outstanding. So जैसे हमारा loan repayments होता है, at the end of the 10-year period, the loan outstanding will be repaid. जितने भी loan outstanding कितना भी रहेगा वो पूरा repay हो जाएगा. So the calculate the probability that the fund value after repaying any outstanding will exceed 70,000. तो अब आपको क्या करना है, अब हमें similar approach यूज करके, बट अगेन यहाँ पे हमें प्रोबैब इंस्टेड ऑफ इन्वेस्टिंग एवरी ईयर, इंस्टेड ऑफ इन्वेस्टिंग 5,000, व्हाट आर वी डूइंग, वी आर जस्ट इन्वेस्टिंग 50,000 एट द स्टार्ट, एंड वो हम क्या करें,
वी आर 5,000, हम कैसे, हाँ, एंड लोन रीपेमेंट हम 5,000 का कर रहे हैं, ठीक है, अंडरस्टूड? तो इसके लिए व्हाट वील डू इज इन ईच ऑफ द सिमुलेशन, लेट मी मेक अ कॉपी ऑफ दिस शीट, एंड यहां पे यूटिलिटी इज नॉट रिक्वायर्ड अभी, मे बी नेक्स्ट पार्ट्स में चाहिएगा, बट यहां पे व्हाट आई विल डू इंस्टेड ऑफ दिस 50,000, मतलब 5,000 एवरी ईयर, अभी ये हो गया है हमारा लमसम 50,000, ठीक है, एंड ड्रैग, और एवरी ईयर हम क्या कर रहे हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं है, सो यू कैन जस्ट रिमूव दिस प्लस कॉन्ट्रीब्यूशन एंड यू कैन जस्ट ड्रैग नाउ सिंपली, एंड दीज आर द फाइनल फंड वैल्यूज, बिकॉज अब आपका क्या हो रहा है, जो एनिमेशन स्टार्टिंग में मेंशन करा था, एवरी ईयर एंड पे जो आपका वैल्यू आ रहा है ना, नाउ दिस इज व्हाट यू आर मेंशनिंग, ये आपका वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है अनिमेश, ओके, क्लियर है? टेल मी, ओके, सो नाउ दिस इज योर वन टाइम इन्वेस्टमेंट विच इज हैपनिंग। अब इसके साथ साथ ना यहाँ पे एक और चीज आ जाएगा, विच इज द लोन रीपेमेंट। तो लोन रीपेमेंट हम क्या कर रहे हैं, लोन के लिए पहला लोन हमने लिया है -50,000 का, तो यहां मैंने -50,000 लिख दिया, ये हमारा लोन का अमाउंट था, -50,000 हमने लिया है। अब ये जो लोन अमाउंट है दैट इज बीइंग अक्यूमुलेटेड बाय 4%, क्योंकि 4% का लोन है, तो 4% से ये लोन रेट से इंक्रीज हो रहा है, और हम एवरी ईयर पे ऑफ कर रहे हैं कितना, 5,000, सो हम मैं यहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन फिगर डाल दूंगी, सो ये जो अब मेरा वैल्यू आ रहा है, दिस इज द वैल्यू ऑफ माई लोन अकाउंट। कैसे निकाला मैंने, 50,000 आपने स्टार्टिंग टाइम जीरो पे लोन लिया, वो 50,000 का ईयर वन के एंड पे वैल्यू हो गया 50,000 इंटू 1+4%, अब उसमें आपने 5,000 का रीपेमेंट कर दिया, तो इसीलिए मैंने किया इधर प्लस कॉन्ट्रीब्यूशन, ठीक है ना, ऐसे करके आप उसको ड्रैग करोगे यहां तक, एंड इनफैक्ट टाइम 10 पे, क्योंकि हमने टाइम 1 पे लोन कॉन्ट्रीब्यूशन किया, देखो अरियर्स में लोन कॉन्ट्रीब्यूट हो रहा है, तो फर्स्ट लोन कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ 5,000 इज मेड एट टाइम 1, सो आपका लास्ट वाला हो जाएगा टाइम 10 पे, तो ये आपका आ गया लोन कॉन्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब आपका फाइनल नेट वैल्यू क्या है फंड का, आपका जो फाइनल फंड वैल्यू है, आपका जो फाइनल फंड वैल्यू है, दैट फाइनल फंड वैल्यू इज नॉट दिस, बिकॉज ये तो आपका फाइनल फंड वैल्यू, अब इसमें आपको ये 13,000 पे ऑफ करना पड़ेगा ना, जो भी आपका फंड लोन अकाउंट अक्यूमुलेटेड था, यस और नो, आपको ये पे ऑफ करना होगा, सो फाइनल फंड वैल्यू यहां पे आपका हो जाएगा दिस फिगर, एंड यू विल हैव टू रीपे, सो सिंस इट्स इन माइनस आई विल एड इट, यू विल हैव टू रीपे दिस 13,900, सो दिस इज नाउ योर फाइनल फंड वैल्यूज, एंड नाउ इफ यू कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड, यू नीड टू कैलकुलेट इसका एक्सपेक्टेशन, इसका, ऑल्दो दिस इज नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है, सो आई विल रिमूव दिस पार्ट, दिस इज नॉट रिक्वायर्ड, दिस दे आर नॉट आस्किंग, वॉट दे आर आस्किंग इंस्टेड, ये भी गलती है एक्चुअली, ये भी, ये पूरा मैं हटा देती हूँ, वॉट दे आर आस्किंग इज द प्रोबेबिलिटी ना, प्रोबेबिलिटी कि अब आपका 70,000 से ऊपर जा रहा है कि नहीं, सो अब हम लोग काउंट इफ किसका करेंगे, काउंट इफ इसका करेंगे, काउंट इफ दिस वैल्यू इज एक्सीडिंग, अगेन वी सी कि कहीं पे भी 70,000, आई थिंक खाली इस वाले में एक्सीड कर रहा है, बट आई फील समहाउ दिस इज रॉन्ग बिकॉज माई आंसर, मैम वो फिक्स, अच्छा हाँ मैंने इसको फिक्स नहीं करा, हाँ सॉरी, इसको मैंने फिक्स करके नहीं ड्रैग करा, इसीलिए, ठीक है, सो अगेन वी आर गेटिंग आंसर ऑफ जीरो, तो यहां पे अब खाली इनिशियल
वैल्यू हमारा 50,000 इन्वेस्ट करे थे, दैट्स ग्रोइंग ओवर द इयर्स, ये हमारा टाइम 10 का फिगर आ गया. अब ये जो टाइम 10 का फिगर है, इसमें हमें जो भी लोन बच रहा है टाइम 10 के एंड पे वो रीपे कर देना है, उसके बाद जो भी आ रहा है दैट्स योर फाइनल फंड वैल्यू. सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी विच इज अगेन जीरो. एंड बट हमने जब एक्सपेक्टेड फंड वैल्यू कैलकुलेट किया था, आई थिंक वो थोड़ा ज्यादा आएगा मे बी. एक्सपेक्टेड इज 60,000 समथिंग एंड इस वाले में आ रहा था, अच्छा नहीं कम हो गया बल्कि. ओके सो कैलकुलेट द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी. नाउ अगेन द सेम थिंग, बट अब आपको जो ये एक्सपेक्टेड यूटिलिटी कैलकुलेट करना था, इंस्टेड ऑफ डूइंग इट हियर लेट मी डू इट हियर. एंड इसमें आप ये वाले फंड पे लगाओगे कि आपका ये जो फंड वैल्यू है, इफ दिस इज लेस देन इक्वल टू 70,000 तो 0.001 इंटू दैट या फिर सिंपली 70. ठीक है, इसको हम कर देंगे ड्रैग एंड इसका हम निकाल लेंगे एवरेज. सो दिस बिकम्स आवर एक्सपेक्टेड, इसको इंक्रीज कर दो. पहले आ रहा था एक्सपेक्टेड यूटिलिटी है 63.82, अब हमारा एक्सपेक्टेड यूटिलिटी हैज गॉन डाउन टू 60.26. ऑल राइट, कमेंट ऑन द ऑप्टिमल अप्रोच सजेस्टेड इन पार्ट 2 एंड 4. सो कौन सा ऑप्टिमल अप्रोच है? विल यू गो विथ इन्वेस्टिंग 50,000 एट द स्टार्ट और विल यू गो विथ इन्वेस्टिंग 5,000 एवरी ईयर अकॉर्डिंग टू पार्ट 2 एंड 4. सो अकॉर्डिंग टू पार्ट 2 एंड 4, 2 में आपका प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट हो रहा है, तो जहां पे भी आपका प्रोबेबिलिटी मैक्सिमाइज हो रहा है दैट इज बेटर. बट एज वी कैन सी इन बोथ द आंसर्स, द प्रोबेबिलिटी ऑफ रीपेइंग द लोन इज जीरो. सो नीदर अप्रोच इज गिविंग यू अ बेटर आंसर. सो नीदर अप्रोच इज लीडिंग टू अ फंड वैल्यू ऑफ 70,000. सो फॉर बोथ वी विल बी न्यूट्रल, हम लोग किसी में भी जा सकते हैं. ठीक है, नेक्स्ट पार्ट बोल रहे हैं द ऑप्टिमल अप्रोच सजेस्टेड बाय योर आंसर्स इन पार्ट 3 एंड 5. सो पार्ट 3 एंड 5 में वी वर कैलकुलेटिंग द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी. सो अकॉर्डिंग टू द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी, वी एज अ रैशनल इन्वेस्टर वी ट्राई टू मैक्सिमाइज इट. सो वी कैन सी दैट द एक्सपेक्टेड यूटिलिटी इज बींग मैक्सिमाइज इन आई गेस द फर्स्ट ऑप्शन where we are we getting the correct answer? Let me check. Ha. So the expected utility is being maximized in the first approach where we are investing 5,000 every year. So we will be, according to the expected utility, we will be going with the first option of investing 5,000 every year. In the first approach, we can see that the expected fund value was high. क्योंकि ये वैल्यूज मोर और लेस क्लोजर टू 70,000 है व्हेन यू कंपेयर इट विद दीज वैल्यूज. इसका एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन आ रहा है 60,000 एंड इसका एक्सपेक्टेशन आ रहा था 63,000. सो अगर हम उस अप्रोच से बोले तो फर्स्ट अप्रोच इज अगेन बेटर. एंड अगर हम लोग और इस पे कमेंट करें व्हाई दीज अप्रोचेस माइट सजेस्ट डिफरेंट एक्शंस, इज बिकॉज हम जो टारगेट लेके चल रहे हैं 70,000 का, ठीक है, सो मोर द फंड वैल्यू इज क्लोजर टू 70,000 उतना ज्यादा आपका यूटिलिटी आएगा. ठीक है, सो यूटिलिटी फंक्शन हमें कुछ बता नहीं रहा अबाउट द एग्जैक्ट वैल्यू ऑफ द फंड, बिकॉज इफ योर वैल्यू ऑफ द फंड इज लेस देन 70, आप स्ट्रेट अवे उसको मल्टीप्लाई करो 0.001 से. And if it is greater than 70, आप सिंपली उधर 70 ले रहे हो. तो यूटिलिटी फंक्शन आपको कुछ ये नहीं बोल रहा कि अगर वो 70,000 से फॉर एग्जाम्पल 80,000 है या फन वैल्यू 90,000 है, उसका कुछ अलग एडवांटेज नहीं मिल रहा है. यू जस्ट टेक 70 फॉर दैट. ठीक है, तो ये जो यूटिलिटी फंक्शन है, दिस इज नॉट ऑप्टिमल. वाई? बिकॉज आप फंड को उतना वेटेज ही नहीं दे रहे हो इफ इट इज ग्रेटर देन 70,000. एंड एट द सेम टाइम जब हम प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करें, हम खाली ये देख रहे हैं कि 70,000 अचीव हो रहा है या नहीं. वी आर नॉट चेकिंग दैट हाउ क्लोज इट इज टू 70,000. वी आर जस्ट चेकिंग वेदर इट्स अचीविंग 70,000 और नॉट.
At the same time, आप ये भी बोल सकते हो, since we have just 5 simulations, we may not get the correct answer, so we need to increase the number of simulations to get a better result. ठीक है? Or any other point which is coming to your mind which you can put in over here? I have just told you the disadvantages of these two approaches. Utility function का क्या disadvantage हुआ and probability का क्या disadvantage है? क्योंकि आप खाली देख रहे हो target achieve हो रहा है कि नहीं, 70 के ऊपर है कि नहीं, और कुछ नहीं देख रहे हो आप. ठीक है? Tell me. Clear? Any doubt? So you all can solve this question. Now you all can solve this paper at your own time and try to complete it within the given time of 1 hour 50 minutes. And then in the next class, we'll start with the next paper. ठीक है, थैंक यू.